अगर आपको कभी ऐसा लगे ना कि आप बहुत खड्डे में उतर गए हैं, बहुत नुकसान हो चुका है जीवन में, तो एक बात याद रखिएगा, बिल्डिंग बनाने से पहले जमीन में खड्डा खोदा जाता है। मेरे एक रियल एस्टेट वाले दोस्त ने मुझे ये बात बताई थी कि कभी भी ऐसा लगे ना बहुत नुकसान हो चुका है, बहुत खड्डे में उतर गए हैं और कोई फायदा नहीं दिख रहा कहीं से भी, तो हो सकता है वो समय इसीलिए हो कि आपका जीवन का पाया मजबूत करना हो, फाउंडेशन बनाना हो। कभी कभी ऐसा समय आता है इसलिए है क्योंकि फिर बाद में बिल्डिंग इतनी ऊंची बनानी होती है, उतना ही